हेलो दोस्तों, हम आए थे हायर का एसी करने। ये देखिए काफ़ी रिस्की जगह है। देखिए हायर का एसी हम प्रेशर डाल रहे हैं अभी हम। ये देखिए काफ़ी एसी यहाँ पर लगे हैं। बहुत रिस्की जगह, बिना सेफ्टी बेल्ट के नहीं काम करना चाहिए। ये देखिए कंप्रेसर से प्रेशर डाल रहे हैं हम इसमें अभी लीकेज चेक करने के लिए। बाकी इसका वाल लीकेज है, बाकी और भी इंडोर में भी लीकेज वगैरह है। ऑयल आया है, हमने चेक इंडोर में भी चेक किया था। तो ये देखिए रिस्की जगह है, बिना सेफ्टी बेल्ट के नाकाम